अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त अजहर गिलानी गोट फार्म यूट्यूब चैनल की तरफों तो दोस्तों वास्ते आज जनाब बहुत ही वीआईपी तोहफे लेके आए हैं। वीडियो तुसा एंड तक देखनी है लाजमी। आज मैं गुजारिश करना तुसा वीडियो लाजमी देखनी है क्योंकि चंगे तो चंगे जानवर जनाब आज लैके आए हैं और दिल तमन्ना दे शौक वाले जानवर लैके आए हैं। आज मेरे दिल तमन्ना दे जानवर ने 6 जानवर ने तो एक करके तुहानू तसल्ली नाल जानवर चेक करावना है। तो उस तो पहला गुजारिश है कि जिन्होंने दोस्तों अज तक साढ़े चैनल गिलानी गोट फार्म में सबसक्राइब नहीं किया सबसक्राइब कर लो, नाल घंटी भी दबाओ ताकि इस तरह की हर नवी आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे। तो जनाब वीडियो एंजॉय करो। तो जनाब ये आ गया माशाल्लाह पहले नंबर पर जनाब जानवर जोड़ा चेक करो माशाल्लाह बहुत ही प्यारे जनाब जानवर ने। पर सारे के सारे तुहानू कला कला करके तसल्ली नाल जानवर चेक कराने हैं और इन्हों की मालूमात तुहानू देने उम्र भी दसने हैं और जनाब इन्हों की ब्रीड भी दसने, क्वालिटी भी दसने, सारी मालूमात तुहानू देवांगे। वीडियो के नाल अपना एक करके तुहानू चेक कराने सारे के सारे माशाल्लाह ब्रीडिंग वास्ते बेस्ट जानवर ने। एक करके तसल्ली नाल चेक करो। चल तो जनाब ये दूसरे नंबर पे आ गया माशाल्लाह। ये भी प्योर मक्खी जीना सफ़ेद ताल दे जनाब जानवर ने। तो बहुत ही माशाल्लाह चुन चुन के जनाब मदरसा मंडी के तोहफे लैके आए हैं जनाब। ये चीज़ चेक करो, हाइट लंबाई और दम माशाल्लाह सीधी पूँछ सीधी और बेहतरीन जनाब कन्ना दी लेंथ, नकौड़ा फेस, हर पॉइंट वालों जनाब पूरे ने जानवर। तो ब्रीडिंग वास्ते बेस्ट जानवर ने। 9 तो 10 महीने एज है पई और माशाल्लाह चंगी हाइट लेंथ दे जनाब जानवर ने। छड़ दे बदरान ये जनाब चेक करो, बहुत ही माशाल्लाह प्यारे फेस वाले जनाब जानवर ने। ये दूसरे नंबर पे आ गया। ये जनाब चलता फिरता तो जानवर चेक करा दे माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है, चंगी लंबी पूँछ दे विच जनाब। ये चीज़ चेक करो। तो जनाब तीसरे नंबर पे आ गया माशाल्लाह बहुत ही प्यारा जानवर जनाब, प्योर मक्खी जीना, पीला मक्खी जीना जिन्होंने आखा जाता मदरसे का कलर जनाब। ये एक तो वध के एक जनाब जानवर है पिया जेड़ा वेख सो दूसरे नूं भुल जाओगे जनाब। चीज़ा चेक करो माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ा सफ़ेद आँख दे विच और बंद मत्थे दे विच। इनू आखदे ने प्योर ब्रीडर जनाब। ये ब्रीडर क्वालिटी वास्ते जनाब बेहतरीन जनाब जानवर ने। पे ये चेक करो चंगी माशाल्लाह चिट्टी आँख दे विच चंगे फेस दे विच पिया बिल्कुल ही बैक सिंग ने और डबल हड्डी का जनाब जानवर। ये चेक करो ये जनाब चीज़ चेक करो माशाल्लाह डबल हड्डी का जनाब जानवर। चलते फिरते तो चेक करा रहे हैं। तो जनाब चौथे नंबर पे आ गया माशाल्लाह बांध मत्थे दा और सफ़ेद आँख दे जनाब जानवर है पिया बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है। हाइट लेंथ माशाल्लाह चेक करो बेहतरीन हाइट लेंथ दे विच और चंगे नकौड़े फेस दे विच। ब्रीडर सारे दे सारे ही ब्रीडर ने, ब्रीडर चंगे ब्रीडर जनाब चंगियां बकरियां वास्ते तुसीं रख सकते हैं। और अगर पैदावार चंगी वधावना चाहते हो, गोट फार्मिंग अच्छी करना चाहते हो तो ये जनाब चीज़ चेक करो बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है। प्रिंट भी बेहतरीन और जनाब नकौड़ा फेस भी बेहतरीन है। ये चेक करो वाइट आँख दे बिल्कुल ही वाइट आँख दे चपटे सिंह। ये चीज़ चेक करो माशाल्लाह बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है भाई। तो जनाब 5वें नंबर पे आ गया माशाल्लाह जी बहुत ही प्यारा जनाब जानवर है पिया। हाइट लेंथ चेक करो और बेहतरीन जनाब जानवर है पिया हाइट लेंथ दे विच और जनाब मुँह खीरा है पिया, दंद टुटे होया वो भी तुहानू चेक कराने हैं लेकिन दोंदा नहीं होया, खीरा है पिया। सफ़ेद ताल दा सफ़ेद मक्खी जीना है, चिट्टी आँख दे विच और बिल्कुल ही बैक सिंह नकौड़ा फेस तुहाडी अखां दे सामने। बेहतरीन मोटी लत्त दा जनाब जानवर है, डबल हड्डी दा और ये भी ब्रीडर वास्ते बेस्ट जानवर है। बाकी जनाब चीज़ तुहानू खुद ब खुद दस रही है कि जनाब असीं ब्रीडर हैं। ये जनाब चेक करो दांत भी चेक करा, दांत चेक करा, दांत टूटे हुए ये जनाब दांत टूटा होया किसी ने तोड़ दिता। बाकी जनाब दोंदा नहीं है, मुँह खीरा है पिया। ये चेक करो छड़ दे। ये चला फिरा के भी दोस्तों ने चेक करा देने माशाल्लाह चंगी हाइट लेंथ वाला जनाब जानवर है और बेहतरीन तोता फेस दे विच है जनाब। ये चेक करो। तो जनाब लास्ट नंबर पे आ गया माशाल्लाह एदा नकौड़ा चेक करो बहुत ही माशाल्लाह प्यारे नकौड़ दे बिल्कुल ही तोता फेस और मुँह जनाब ये भी खीरा है। ये भी ब्रीडर वास्ते बेस्ट जानवर है और चपटे सिंह सारा दे जनाब चपटे सिंह वाले जनाब जानवर ने आल टू आल। ये सारे तो चेक भी कराने हैं और फिर इन्हों का रेट भी दसने जनाब। ये चीज़ चेक करो माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। हाइट लंबाई हर पॉइंट जनाब पूरा 11 तो 12 महीने एज है। ला पीछे जनाब चीज़ चेक करो 11 तो 12 महीने एज है भाई कन्फर्म है। तो माशाल्लाह चीज़ चेक करो। ये जनाब हम सारे के सारे तो चेक करा रहे हैं छड़ के जनाब चला फिरा के चेक कराने हैं जनाब। चेक करो छड़ दो छड़ दे ठीक छड़ दे। ये माशाल्लाह हाइट लेंथ चेक करो हिक्के सहज माशाल्लाह जानवर ने सारे के सारे। ये चेक करो माशाल्लाह बहुत ही प्यारियाँ चीज़ा माशाल्लाह जनाब ज़रूर पढ़नी है और बहुत ही माशाल्लाह प्यारे जानवर ने।
जनाब इन्हों का रेट जनाब 65-65 रुपया रेट है। थोड़ी बहुत प्यार मुहब्बत भी हो जाए। जिस भाई नूं कल्ला चाहिए हो, दो चाहिए हो, रेट यही है। कल्ला ले सो तां भी ये रेट है, दो ले सो तां भी ये रेट है, 6 दे 6 ले सो तां भी ये रेट है। बाकी राब्ता नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। कार गोल पाकिस्तान करा दिसा। जिस भाई नूं जनाब चाहिए हो मैं खरीद सकता है। राब्ता नंबर व्हाट्सअप चल रहा स्क्रीन पर। ये जनाब चीज़ा चेक करो, बहुत ही माशाल्लाह प्यारे जानवर ने, सारे के सारे माशाल्लाह प्यारे जानवर ने। ये चेक करो, जेड़ा वेख सो एक दूसरे तो माशाल्लाह वध के जनाब जानवर है पिया। बाकी दोस्तों आज की वीडियो इतने तक है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों में शेयर करना है। शुक्रिया।